हेलो दोस्तों, कैसे कुछ लोग इस आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देखिए समझता हूँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास Realme का P1 स्पीड डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Realme का P1 स्पीड डिवाइस लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में ईयरफोन है, वर्क नहीं कर रहा है, वन साइड ईयरफोन में साउंड है, कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक के दौरान यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन बिल्कुल लेके आते रहते। अगर आपका कोई सवाल है उसे भी कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस हमको रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई सवाल है वन साइड ईयरफोन में साउंड है, कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है हमारे ईयरफोन कनेक्ट डिस्कनेक्ट प्रॉब्लम कर रहा है, ईयरफोन में आवाज़ ही नहीं आ रही है, या ईयरफोन से कॉलिंग के टाइम आवाज़ नहीं जाती है, ईयरफोन के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम आ रही है। आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। यहाँ पर मैं आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जब आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊँगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका ईयरफोन प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। चलिए गाइस यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहले आपको जाना सेटिंग के अंदर। सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको अपडेट वाले सेक्शन में जाना। और किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है ईयरफोन प्रॉब्लम आ रहा है। देखो Realme के डिवाइस में कभी कभी होता है कि अपडेट के साथ में बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद कोई भी प्रॉब्लम आ रही है ईयरफोन का या किसी अदर का, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को री करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं, तो आपको वेट एंड वॉच करना है। देन यहाँ पर आपको सिस्टम एंड अपडेट में जाना है। सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबीटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबीटी पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको ऊपर के साइड 4 ऑप्शन दिखाई देंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग एंड इंट्रैक्शन। तो आपको 30 नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे यहाँ पर सबसे नीचे 2 ऑप्शन दिखाई देंगे आपको। मोनो ऑडियो ऑफ होगा तो ऑन कर देना, ऑन है तो आपको ऑफ करके दोबारा से ऑन कर देना, ठीक है, अपडेट कर देना। वैसे ऑन करना ऑफ ही होगा आपका। दूसरी बात, आपको ईयरफोन लगाने के बाद आपको जो चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग है चेक करना, लेफ्ट की साइड है कि राइट की साइड है। यहाँ से आप एक चीज़ ध्यान रखना, अगर आपका ईयरफोन लगा नहीं होगा ना तो ये सेटिंग है स्पीकर पर वर्क करेगी, इस चीज़ का ध्यान रखना। आपका ईयरफोन लगा के चेक करना कि लेफ्ट है कि राइट है, इसे आपको बीच बीच में लगा देना है, ऑटोमेटिक दोनों ईयरफोन के साउंड आने लगेगा प्रॉपर तरीके से, ठीक है। देन आपको आना है बैक। अब आपका ईयरफोन प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। बाई चांस किसी भाई का सवाल था हमारा ईयरफोन है कनेक्ट डिस्कनेक्ट प्रॉब्लम कर रहा है, तो देखो एक चीज़ बोलना चाहूँगा, आपको अपने फ्रेंड वगैरह का ईयरफोन लेना, उसे भी चेक करना, वो भी कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है, तो आपका जो जैक है वो खराब है ईयरफोन वाला, तो आप प्लीज़ सर्विस सेंटर जाके विजिट कर सकते हैं और चेकअप करा सकते हैं अपने मोबाइल को, ठीक है। दूसरी बात, किसी भाई का सवाल है कि हमारे डिवाइस में ईयरफोन अभी भी वर्क नहीं कर रहा है, तो एक चीज़ बोलना चाहूँगा, Realme के डिवाइस में जनरली होता है क्या, कभी कभी ईयरफोन है वर्क नहीं करता। हो सकता है कि आपके पास कोई ओरिजिनल ईयरफोन हो, बट आपको क्या करना है, आप एक लोकल मार्केट में जाना है, लोकल ईयरफोन को बाय करना है, वहीं पे ले जाकर अपने फ़ोन को चेक कर लेना पहले वो ईयरफोन आपके डिवाइस में वर्क कर रही है कि नहीं कर रही है, क्योंकि कभी कभी ओरिजिनल ईयरफोन वर्क नहीं करते, तो ध्यान रखना इस चीज़ का भी। तो एक लोकल ईयरफोन को परचेस करना है, लोकल मार्केट में जाके चेक करके ही लेके आना, सपोर्ट कर रहा है वो ईयरफोन की नहीं कर रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।